तो कैसे हो आप लोग। आज मेरे पास इतनी कमाल की चीज़ है ना भाई, इतनी कमाल की भाई, उछल के दिल तुम्हारे हाथ में आ जाएगा, इतनी कमाल की है कसम से। और आज हम धन्यवाद करना चाहेंगे हमारे JR भाई का, क्योंकि भाई उन्होंने हमें गेम प्ले दिया है। तो इसलिए शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। अबे आजकल के बच्चे को हो क्या गया है बे, ये क्या तरीके का म्यूजिक सुन रहे हैं ये। नहीं सुनो, कोई अच्छा ढंग सा म्यूजिक सुनो, पर ये क्या तरीका क्या है ये। हाँ नहीं तो पहले लड़कियां अब लड़के ऐसा करते हैं, मतलब ये हो क्या रहा है। हाँ नहीं ये क्या तुम जिंदगी में क्या बहुत ही अलग बंदे हो, बहुत ही खास हो कि भाई तुम इस तरीके से गाना सुनेंगे कि तुम्हारी तीसरी आँख खुल सकती है। हाँ ये अब क्या क्या हो गया ये आजकल के बच्चों को, बोल नहीं सकता ना कुछ। सही बात है भाई, मैं भी ऐसे ही देखता। नहीं तो कौन बच्चा है भाई जो घर के बाहर आकर ऐसे तरीके से नाचेगा। वो बच्चा कितना भी बेशरम और कितना भी नईजय हो, वो बच्चा बाहर आकर कभी ऐसे नाचेगा ही नहीं। पर खैर ये तो स्क्रिप्ट है, भैंचो तुम स्क्रिप्ट में कुछ भी कर सकते हो, डायनासोर का बच्चा भी पैदा कर सकते हो। क्या कर लेगा। जब ये बच्चे ने नो क्या कर लेगा कहा ना, तो भाई मेरा अंदर से शरीर कांप गया। जैसे वो खट्टा कुछ खाने के बाद कैसे शरीर हो जाता है, वो लगभग वैसे हो गया। मतलब नहीं क्या ये मॉडर्न लैंग्वेज, हाँ पूरी उसकी पूरी वो गाड़ मारी गई पूरी लैंग्वेज की। साला क्यों करते भाई ये। बेंचोद भाई साहब, ये बच्चे ने इतने जम से चिल्लाया, लाउड नॉइजेस, कसम से भाई ये बच्चे ने थोड़ा हक दिया होगा पेट में। हाँ नहीं तो ऐसा लग रहा था भाई उसके शरीर से आत्मा अलग हो गई। समझो आपको बड़ा यूट्यूबर बनना है ना, तो भाई मेरी एक गुजारिश है, ये ऐसे जो सस्ते मीम्स है ना टाइम वाले, तो बिल्कुल यूज़ मत करो, कितने फालतू लगते हैं ना। क्या बात है तुम्हें ये बच्चे ने अपने गांड का पूरा गू लगा के ज़ोर से चिल्लाया और ये बच्चा बेहोश हो गया। हाँ नहीं इसमें कुछ गलती है मेरी, नहीं आपके सिर पे हाथ रख के कहो गलती है, मैं कुछ कह सकता हूँ इस पर। नहीं मेरे को कहने की ज़रूरत ही नहीं है, हाँ आप ही कह दो। ये बच्चे के माँ बाप इतने चालाक है ना, इतने चालाक है ना, तुमको क्या बताऊँ। अब तुमको क्या लगता है सही में उसका फ़ोन है वो आज घंटा। ये फ़ोन वो है जिसका कोई भी बटन दबाए ना तो एक ही गाना निकलता है, चल छैया छैया, है ना। तो सेल्फी होना उनको। बैकग्राउंड में लोग सेल्फी ले रहे हैं और इसे सामने खड़ा कर दिया, मतलब फ़नी दिखाना चाहते हैं वीडियो में। बोले अब कितना ही फ़नी सीन है। कसम से ये बच्चा ना पूरा खानदान उठा देगा। हाँ तो ये क्या तरीका है भाई ये उठाने का। हाँ ये बच्चा है ना कि कोई गाड़ी है जिसको तो मार के उठा रहा है। अब बचता है बिहाइंड द सीन, जो मेरे दम नहीं देखने का। तो अब ठीक है फिर आज के लिए इतना ही, आज का कोटा ख़त्म होते हुए। वीडियो अच्छे होंगे तो भाई लाइक कीजिए, अच्छी लगे तो लाइक कीजिए। और आज का एम हम नहीं करेंगे, आज का एम करेंगे हम जितने व्यू पर इतने लाइक, हर एक व्यू पर 1 लाइक होना भाई। कर लो, हो सकता है ये बच्चा भी कर सकता है, आप क्यों नहीं करते, तो भाई कर लो। और एम आज का सब्सक्राइब करो भाई, सब्सक्राइब करो, मैं भी क्या ही बोल रहा हूँ, सब्सक्राइब करो भाई, उसको तोड़ो उसको मरोड़ो कुछ भी करो, बंद हो जाना चाहिए। ठीक है फिर चलता हूँ, बाय। चल पीयूष आखिरी तक एंटरटेनमेंट होना चाहिए, कुछ लगा बढ़िया सा लगा कुछ।